एक पुराने बस स्टैंड पर कई दिनों से एक बस खड़ी थी। उसी बस की छत पर एक नन्ही चिड़िया ने अपना घोंसला बना लिया। कुछ ही दिनों में उसने अंडे दिए और फिर उनसे छोटे छोटे बच्चे निकल आए। चिड़िया बहुत खुश थी। एक दिन वह दाना लेने उड़ गई। तभी अचानक बस चल पड़ी और बहुत दूर चली गई। लौट कर आई तो बस गायब थी। चिड़िया अपने बच्चों को इधर उधर ढूंढती रही, पर वे नहीं मिले। वह उदास होकर एक खंभे पर बैठ गई। कुछ देर बाद वही बस वापस आई। चिड़िया खुश हुई, पर उसने दोबारा बस पर घोंसला नहीं बनाया और पास के पेड़ पर घर बना लिया। फिर वह चुपचाप रोने लगी।